الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے معزز محترم حاضرین جمعہ دینی اور اسلامی بھائیوں پردانشین خواتین اسلام ہمیں سب سے پہلے اس وحدہ لا شریک لہ خالق کون و مکان مالک ارض و سما احکم الحاکمین اللہ عز و جل کی تعریف و توصیف بڑائی و کبریائی اور حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے جو ہمارا خالق مالک اور پالنہار ہے جس نے ہم پر بے شمار انعامات اور احسانات فرمائے ہیں اس کے بعد انگنت درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام انبیاء و مرسلین پر خصوصاً سید الانبیاء والمرسلین شافع المذنبین رحمۃ للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ جنہیں رب العالمین نے رحمت کائنات بنا کر کے بھیجا اور اہل کائنات کی ہدایت و رہنمائی کا بندوبست فرمایا اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز و محترم حاضرین جمعہ دینی اور اسلامی بھائیوں ہماری یہ جو دنیا کی زندگی ہے بہت ہی مختصر زندگی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی عام طور سے جو زندگی ہوگی وہ 60 سے 70 سال کے درمیان ہوگی
आप गौर कीजिए कि यह जिंदगी कितनी मुख्तसर है। दुनिया में इंसान जब जिंदा रहता है तो उसको यह जिंदगी बड़ी लंबी मालूम होती है, लेकिन इस जिंदगी को आप बरजखी जिंदगी से टेली करो, इसके बाद बरजख की बड़ी कितनी बड़ी जिंदगी है, कयामत की 50,000 साल का एक दिन जिसके बारे में फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, को कितना बड़ा दिन होगा, कितनी बड़ी जिंदगी होगी। तो ये 60 और 70 साल की जो जिंदगी है ये बड़ी तेजी के साथ गुजर रही है। आज माहे जिलहिज की 28 तारीख है, एक साल इस्लामी साल जिसको हम कहते हैं, जो मुहर्रमुल हराम से शुरू होता है और जिलहिज पर खत्म हो जाता है, हमारी जिंदगी से एक साल और कम हो गया। मुहर्रम से हम जिलहिज तक पहुंच गए और चंद दिनों में फिर एक नया साल हमारी जिंदगी में आएगा। जितना साल गुजरता जाता है उतनी ज्यादा हम अपनी कब्र और मौत से करीब होते जाते हैं। आज के खुतबे में इंशाल्लाह हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद और उसकी तौफीक से मुहर्रमुल हराम की अजमत और फजीलत और उससे मुताल्लिक चंद सुन्नतों का तज़किरा करेंगे। मुहर्रमुल हराम से लेकर ज़िलहिज तक जितने महीने हैं, बहुत सारे मुसलमानों को उन महीनों के नाम भी पता नहीं। ज्यादा से ज्यादा याद रहता है तो मुहर्रम का महीना, फिर रमजान का महीना, फिर ज़िलहिज का महीना, ये 2-3 महीने जिनमें कुछ खास इबादतें होती हैं उसको लोग याद रखते हैं। लेकिन ये जो 12 महीने हैं, मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउस सानी, जमादिल अव्वल, जमादिस सानी, रजब, शाबान, रमजान, शव्वाल, ज़िलक़ाद, ज़िलहिज, ये जो 12 महीने हैं इनका इल्म बहुत कम लोगों को होता है। हमें याद करना चाहिए कि ये जो 12 महीने मुहर्रमुल हराम से लेकर के ज़िलहिज तक हैं, खुद भी याद करने चाहिए और अपने बच्चों को भी याद कराने चाहिए। क्योंकि हमारा जो दीन है, हमारा जो इस्लाम है, उससे मुताल्लिक यही महीने हैं, इस्लामी साल, इस्लामी महीने मुहर्रमुल हराम से लेकर के ज़िलहिज तक है। मुहर्रमुल हराम का जो महीना है ये बड़ी अजमत वाला है और इस महीने के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया, इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक समावाती वल अर्द। ये महीनों की जो तादाद है, ये 12 महीनों की जो तादाद है, ये आज से नहीं है। महीनों का बनाने वाला अल्लाह अपनी किताब में कहता है, इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहर, अल्लाह के नजदीक महीनों की तादाद 12 है, ये आज से नहीं, उस दिन से है। यौम खलक समावाती वल अर्द, जिस दिन से अल्लाह ने आसमान और जमीन को पैदा फरमाया। अब अगर इस दुनिया के अंदर किसी इंसान से पूछा जाए कि आसमानों जमीन की तखलीक पर कितने साल गुजर चुके, कोई कायनात का शख्स इसका सही जवाब नहीं दे सकता। आसमानों जमीन की तखलीक पर कितने साल गुजरे हैं, इसका इल्म उसी को होगा जिसने आसमानों जमीन को बनाया है, और आसमानों जमीन को बनाने वाली जात सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात है। अल्लाह जानता है दुनिया कितने दिनों से आबाद है और अभी कितने और दिन और कितने साल रहेगी, इसका सही इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं है। इसीलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि आपसे लोग क़यामत के बारे में सवाल करते हैं, आप कह दीजिए कि क़यामत का मुकम्मल इल्म, सही इल्म अल्लाह के पास है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं बता सकता किस सन में, किस साल और कौन सी सन हिजरी होगी, कौन सी सन ईस्वी होगी, उसमें कयामत कायम होगी। निशानियां बताई गई, लेकिन परफेक्ट बताना, तयीन करके कि हाँ इतने साल, 1,000, 2,000, 4,000 साल के बाद जो है दुनिया खत्म होगी, फला सन में खत्म हो जाएगी, इस तरह की बात वजाहत के साथ बयान नहीं की गई। मुहर्रमुल हराम का जो महीना है
इसको मुहर्रम क्यों कहा जाता है? पहली वजह यह है कि जाहिलियत के जमाने में भी लोग इसका एहतराम किया करते थे। जाहिलियत के जमाने में भी लोग इसमें लड़ाई झगड़े को, किताल को हराम समझते थे, और जब इस्लाम आया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्मत मुहम्मदिया को भी इस बात की तालीम दी कि इस महीने का एहतराम करो, क्योंकि हुरमत वाले महीनों में से। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक अस्समावात वल अर्ध, जिस दिन से अल्लाह ने आसमान और जमीन को बनाया उसी दिन से महीनों की तादाद 12 है। मिन्हा अरबातुन हुरम, उनमें चार हुरमत वाले महीने हैं। लेकिन हुरमत वाले महीने कौन हैं, इसकी वजाहत कुरान में नहीं है। बहुत सारे लोग हदीस को नहीं मानते, बोलते हस्बुना किताबुल्लाह, हमारे लिए अल्लाह की किताब काफी है। उन लोगों से सवाल है कि हुरमत वाले महीनों की तायीन करके बताओ कि हुरमत वाले महीने कौन से हैं। इसकी वजाहत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत में बयान की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सलासुल मुतवालियात, तीन महीने मुसलसल हैं, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा वल मुहर्रम, उसके बाद रजब, मुज़र बैन जुमादा व शाबान। ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा, मुहर्रम, ये तीन मुसलसल हैं। ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा, मुहर्रम, तीन मुसलसल हो गए। उसके बाद एक है रजब, ये जुमादा और शाबान के दरमियान है। इसकी वजाहत किसने की? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात भी वही है। आप जो कुरान की वजाहत करते हैं अपनी तरफ से नहीं करते, बल्कि अल्लाह की वही आती है तब करते हैं। अल्लाह की वही तस्लीम की जाती है वो बात जो आप कुरान की वजाहत में बयान करते हैं, इस्लाम के बारे में बयान करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही यूहा, हमारे पैगंबर अपनी तरफ से कोई बात नहीं बयान करते। जब वही नाजिल होती है आप पर, वही आपकी तरफ की जाती है, तब आप जवाब देते हैं, आप लोगों के सामने बातों को बयान करते हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं कि आपसे बहुत सारे लोगों ने मुख्तलिफ सवालात किए, आप खामोश रहे। जब तक अल्लाह की वही नहीं आ गई आपने जवाब नहीं दिया। उसमें से एक वाकया यहूदियों का है कि यहूदी एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने लगे रूह के बारे में, रूह की हकीकत क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब वही नाजिल फरमाई उसके बाद आपने जवाब दिया। कुरान मजीद की आयत नाजिल हुई वयसअलूनका अनिर रूह कुल रूह मिन अम्र रब्बी, ऐ हमारे पैगंबर, ये लोग आपसे रूह के बारे में सवाल करते हैं, आप कह दीजिए रूह अल्लाह के हुक्म से, जब तक अल्लाह चाहता रूह जिस्म में रहती है और अल्लाह का फैसला होता है तो निकल जाती है। मुहर्रम को मुहर्रम इसलिए भी कहा जाता है कि इस उम्मत के लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस महीने की तअज़ीम का हुक्म दिया, इस महीने का एहतराम का हुक्म दिया, इसलिए हमें भी इस महीने का एहतराम करना चाहिए। एक तो ये कि इस महीने में अपने आप को गुनाहों से बचाया जाए, इस महीने में नाफरमानियों से बचा जाए, क्योंकि नाफरमानी अल्लाह के गजब को दावत देती है, गुनाह अल्लाह के गजब को दावत देता है। लेकिन हुरमत वाले महीने में गुनाह करना और ज्यादा संगीन हो जाता है। हुरमत वाले महीने में बुरे कामों को अंजाम देना, उसकी सजा और उसकी शनाख्त और ज्यादा बढ़ जाती है। इसी तरह से मुहर्रम के महीने के अंदर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नफली रोजे रखना तमाम नफली रोजों से अफजल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफजलुस सियाम बाद रमजान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, रमजान के फर्ज रोजों के बाद सबसे अफजल तरीन रोजे मुहर्रम के रोजे हैं। मुहर्रम के महीने में आप जितने भी रोजे चाहे रख सकते हैं, और ये रोजे रमजान के रोजों के फर्ज होने से पहले इस उम्मत पर फर्ज थे। जब रमजान के रोजे फर्ज हो गए तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब मुहर्रम के रोजों की फर्जियत खत्म हो गई, रमजान के रोजे फर्ज हो गए। ये वजाहत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अंदर मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में थे तो आप कुरैश को देखते थे
कि वो 10 मुहर्रम को रोजा रखते हैं। आप मदीना गए तो यहूदियों को भी आपने देखा कि वो भी रोजा रखते हैं। पूछा, क्यों रखते हो तुम लोग मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख का रोजा, क्यों रखते हो? उन्होंने कहा, इसी दिन अल्लाह ने मूसा अलैहि सलाम को बनी इसराइल से निजात अता फरमाई थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तो मैं तुमसे ज्यादा इसका मुस्तहिक हूं, मूसा अलैहि सलाम की सुन्नत के मुताबिक मैं भी रोजा रखूं। और उसके बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद की मुखालिफत में कहा था, लेकिन बकी तो इला काबिल लासुमन्नता से, अगर मैं अगले साल भी जिंदा रहा तो मैं 9 और 10 को भी रोजा रखूंगा, 9 तारीख को भी रोजा रखूंगा और 10 तारीख को रोजा रखूंगा, मुहर्रम हराम की 9 और 10 दोनों तारीखों में रोजा रखूंगा। आशूरा का रोजा इतना अहम रोजा है, अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत बयान करते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 10 मुहर्रम हराम को रोजा रखता है अल्लाह ताला उसके गुज़िश्ता 1 साल के गुनाहों को मिटा देता है। 1 साल जो गुजर गया उसके तमाम छोटे छोटे गुनाहों को दरगुजर कर देता है। लेकिन उसका बेहतरीन तरीका यही है कि हम 9 तारीख को भी रोजा रखें और 10 तारीख को भी रोजा रखें, इंशाल्लाह उसकी तफसील आगे आएगी। इसी तरह से मुहर्रमुल हराम का जो महीना है ये सने हिजरी का पहला महीना। सवाल ये पैदा होता है कि ये मुहर्रमुल हराम का महीना जो सने हिजरी का पहला महीना है, इस इस्लामी साल को हिजरत से क्यों जोड़ा गया, इस सन को सने हिजरी क्यों कहा जाता है? मुहर्रम से लेकर के जिलहिज के जितने भी महीने हैं इस्लामी महीने, ये एक अहम मसला है। साहबे इकराम के दरमियान इख्तलाफ हुआ, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने से बाकायदा इस सने हिजरी का शुमार करना लोगों ने शुरू किया कि इस्लामी साल का आगाज जो है वो कहां से किया जाए, आपकी पैदाइश से किया जाए, आपकी बेअसत से किया जाए, आपकी वफात की तारीख से किया जाए, या आपके वाकई हिजरत से किया जाए। ये सने हिजरी इसका ताल्लुक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मदीना से है। सहाबे इकराम में इख्तलाफ हुआ तो किसी ने कहा इस्लामी साल का आगाज आपकी पैदाइश की तारीख से किया जाए, किसी ने कहा इस्लामी साल का शुमार जो किया जाए वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत से किया जाए, किसी ने कहा इस्लामी साल की शुरुआत या उसका आगाज जो समझा जाए वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से समझा जाए। लेकिन बहुत सारे सहाबे किराम ने कहा, नहीं, इस्लामी साल का आगाज जो समझा जाए, उसकी शुरुआत जो की जाए वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाकई हिजरत से की जाए। वाकई हिजरत ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का बहुत अहम वाकया, बहुत इबरत आमोज वाकया है, बहुत ही सबक आमोज वाकया है कि सहाबे इकराम ने अल्लाह के दीन के लिए, उसकी सरबुलंदी के लिए, अपने ईमान की हिफाजत के लिए अपने घर बार को और अपने इलाके को, अपने खानदान और कबीले को, कितनों ने अपने बीवी बच्चों को छोड़ दिया, ये इस्लाम के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी थी। मेरे भाइयों, मक्का में मुसलमान जुल्म सितम में थे, मक्का में मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे थे और कुफ्फारे कुरैश, कुफ्फारे मक्का ये चाहते थे कि मुसलमानों का खात्मा कर दिया जाए, ये लोग दुनिया से नेस्तनाबूद कर दिए जाए और इनको दीन से फेर दिया जाए, इनका दीन चेंज कर दिया जाए। इन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को जो कबूल किया है उससे इनको इनकार करने पर इनको जो है सख्ती की जाए कि किसी तरह से इस्लाम का इनकार कर दो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने देखा कि मेरे पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का के मुशरिकीन बहुत ज्यादा सता रहे हैं, कुफारे मक्का बहुत ज्यादा जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रहे हैं उनके ऊपर, अल्लाह ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके साथियों को इजाजत दी कि आप अपने घर को, अपने वतन को, अपने खानदान को, अपने कबीले को, तमाम की तमाम दुनिया की चीजों को ईमान के लिए कुर्बान कर दो और ये मक्का छोड़ करके हिजरत करके मदीना चले जाओ, मदीना के लोग तुम्हारी जो है तुम्हारी मदद करेंगे, तुम्हारा सपोर्ट करेंगे, तुम्हारा साथ देंगे, तुम्हारा ईमान महफूज हो जाएगा, तुम्हारा दीन महफूज हो जाएगा। मेरे भाइयों, इस वाकई हिजरत से हमें यह सबक भी मिलता है
कि इस दुनिया के अंदर ईमान से बड़ी कोई दौलत नहीं, ईमान से बड़ी कोई नेमत नहीं, ईमान से बड़ी जो है कोई अमानत नहीं, ईमान अगर है तो सब कुछ है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, इन्नल्लज़ीन आमनू वामिलु स्वालिहात कानत लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ला, जो ईमान लाए और जिन्होंने अच्छे आमाल किए तो उनके लिए जन्नत के बागात की मेहमानी है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान और अमल सालेह की जो अहमियत को बयान किया, समझने के लिए बयान किया है कि आदमी के पास अगर पैसा नहीं है, आदमी के पास अगर घर नहीं है, आदमी के पास अगर खाने पीने की चीज नहीं है, लेकिन उसका ईमान है, ईमान के साथ वो दुनिया से रुखसत हो गया है, अल्लाह ताला जन्नत में उसको सारी चीजें दाता कर देगा, जन्नत में सारी चीजें दे देगा। ईमान महफूज है, आप किसी भी मुल्क में रहो, ईमान महफूज है, आप किसी भी खित्ते में रहो, ईमान महफूज है, आप गरीब रहो कि मालदार रहो, अगर ईमान के साथ आप जाएंगे इस दुनिया से तो ही कामयाब हो सकते हैं। आपके पास दुनिया की बादशाहत हो, आपके पास दुनिया का खजाना हो, आपके पास दुनिया की दौलत हो, लेकिन आपका ईमान आपके पास मौजूद नहीं है, आप कभी भी मरने के बाद कामयाब नहीं हो सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, इन्नहु मन युश्रिक बिल्लाह फकद हर्रम अल्लाह अलैहिल जन्ना व मावाहुन नार हुमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, जो कोई भी अल्लाह के साथ शिर्क करेगा और उसी हालत पर मर जाएगा शिर्क करते हुए, तो ऐसे लोगों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत को हराम करार दिया, उनका ठिकाना जहन्नम है। तो हमें इस महीने का एहतराम करना है, हर तरह के गुनाहों से, हर तरह की बुराइयों से, हर तरह के बुरे आमाल से अपने आप को बचाना है, और जहाँ तक हो सके हमें इस महीने में नफली रोज़ों का एहतमाम करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस महीने की निस्बत अपनी तरफ फरमाई है। इस महीने की अजमत के लिए एक यही बात काफ़ी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस महीने को अपना महीना कहा, शहरुल्लाहिल मुहर्रम अफजलुस्सियाम बाद रमजान, शहरुल्लाहिल मुहर्रम रमजान के फर्ज रोजों के बाद तमाम नफली रोजों में सबसे नफली रोजे अल्लाह के महीने मुहर्रम के महीने के रोजे हैं। आपको पता है कि अल्लाह ताला से जिसकी निस्बत हो जाए उसका मकाम बुलंद हो जाता है, जिस घर की निस्बत अल्लाह की तरफ हो जाए वो बैतुल्लाह हो जाता है, जिस किताब की निस्बत अल्लाह की तरफ हो जाए वो किताबुल्लाह हो जाती है, और जिस शहर की तरफ अल्लाह की निस्बत हो जाए, शहर यानी महीने की, वो शहरुल्लाह हो जाता है, और जिस रसूल की निस्बत अल्लाह की तरफ की जाए वो रसूलुल्लाह हो जाता है। तो मेरे भाइयों, जैसे किताबुल्लाह को अजमत हासिल है, जैसे बैतुल्लाह को अजमत हासिल है, ऐसे ही शहरुल्लाह को भी अजमत हासिल है। ये शहरुल्लाह है, ये अल्लाह का महीना है, अल्लाह का महीना जब उसको अल्लाह ने कह दिया ये मेरा महीना है, तो हमें भी उसका एहतराम करना चाहिए। हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह की ताजीम करते हैं, तो हमें इस महीने से भी मोहब्बत करना चाहिए, इस महीने की भी ताजीम करना चाहिए। इस महीने की ताजीम का माना क्या होता है? बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मुहर्रमुल हराम को जो फजीलत मिली है, मुहर्रमुल हराम को जो अजमत मिली है, मुहर्रमुल हराम को जो मकाम मिला है, इस वजह से मिला है कि इसी मुहर्रम की 10 तारीख को, इसी मुहर्रम की 10 तारीख को शहादत हुसैन का गम और अलमनाक वाकया पेश आया। ये बहुत बड़ी जहालत है अगर कोई ये सोचता है कि मुहर्रम के महीने को शहादत हुसैन के जरिया फजीलत मिली, तो ये उसकी गलत फहमी है। मैंने आपके सामने कुरान की आयत पढ़ी कि अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद 12 है, और ये मुहर्रमुल हराम का महीना शहादत हुसैन से बहुत पहले से, जिस दिन से अल्लाह ने आसमान और जमीन को पैदा फरमाया उसी दिन से ये महीना हुर्मत वाला था, उसी दिन से इस महीने की फजीलत थी। तो शहादत हुसैन की निस्बत करके ये समझना कि चूंकि हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत इस महीने में हुई मुहर्रम के महीने में 10 तारीख को, इसकी वजह से महीना अजमत वाला हो गया, मेरे भाइयों उससे पहले भी शहादतें हुई हैं। आपके चचा सैयदुश्शोहदा हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत इससे पहले हुई, इसी तरह से हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत से पहले उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हुई, उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हुई। ये तमाम शहादतें लोग भूल जाते हैं, सिर्फ एक शहादत और शहादत हुसैन का तस्करा करते हैं। मेरे भाइयों, ये जहालत की बात है, हमें इसका एहतराम इसलिए करना है कि अल्लाह ने हमें इसका एहतराम करने का हुक्म दिया, इसका एहतराम और इसकी इज्जत ये वाकई
जो है शहादत हुसैन से नहीं है, बल्कि पहले से अल्लाह ताला ने इस महीने को मकाम मर्तबा अता फरमाया। और इसी तरह से बहुत सारे लोगों में ये गुनाह पाया जाता है कि इस महीने को बहुत सारे लोग सोग का महीना बना लेते हैं, नौहा और मातम का महीना बना लेते हैं। मेरे भाइयों, ये सोग का महीना नहीं है, ये नौहा और मातम का महीना नहीं है। इस्लाम में हजारों शहादतें हुई हैं और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत के साथ फरमा दिया कि अगर इस दुनिया के अंदर किसी शख्स की वफात हो जाती है, किसी शख्स का इंतकाल हो जाता है, तो उसकी वफात पर, उसके इंतकाल पर 3 दिन से ज्यादा जो है मातम करना, सोग मनाना जायज नहीं है, सिवाय उस औरत के जिसके शौहर का इंतकाल हो जाए, तो वो गम का इजहार सिर्फ और सिर्फ 4 महीना 10 दिन कर सकती है, वो भी जुबान से नहीं, सारा लिबास पहनेगी, जेबो जीनत नहीं करेगी और जो है सुरमा वगैरह नहीं लगाएगी। इस तरह के कामों से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। तो वाकई शहादत हुसैन से इसकी फजीलत का कोई ताल्लुक नहीं, इसको अल्लाह ने पहले से फजीलत अता फरमाई है, पहले से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको हुर्मत वाले महीनों में शामिल रखा है। इसी तरह से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस महीने में नौहा और मातम के नाम पर ताजिया बनाते हैं, उसकी ताजीम करते हैं और उसको रख करके ढोल और ताशे बजाते हैं और वहां पे ये बात लोगों को सुनाते हैं कि हम अहले बैत के सबसे ज्यादा जो है करीबी हैं, अहले बैत से सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाले हैं। शहादत हुसैन का तस्करा करके ये कहते हैं कि अगर तुम अहले बैत को मानते हो तो तुम भी हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत पर ताजिया निकालो, तुम भी हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत पर मातम करो। हम उनसे ये कहेंगे, मेरे भाइयों, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में बहुत सारी शहादतें हुई, लेकिन आपने किसी भी शहादत पर इस तरह से जुलूस निकालने का, इस तरह से नौहा और मातम करने का हुक्म नहीं दिया, बल्कि आपने फरमाया वो मुझ में से नहीं है जो अपने गिरेबान को चाक करे, अपने गाल पर तमाचा मारे और जाहिलियत की पुकार पुकारे। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे शख्स का हमसे कोई ताल्लुक नहीं है। अभी जैसे ही मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू होगा, 1 तारीख से लेकर 10 तारीख तक बड़े बड़े प्रोग्राम लोग चौराहों पर, रास्तों पर, नुक्कड़ों पर मुनक़िद करेंगे और उसमें पूरी जो है तारीख बयान करेंगे करबला की, अल्लम गल्लम रवायतें पेश करके और बहुत सारी गलत बातें पेश करते हुए वो सहाबे इकराम तक पहुंचेंगे, उनकी शान में गुस्ताखियां करेंगे और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये खास तौर से 3 बड़े जो सहाबे इकराम हैं, 3 जो खुलफ़ा हैं, इनकी शान में गुस्ताखियां करके ये बावर कराएंगे कि इन तीनों ने नऊज़ु बिल्लाह अली इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत को मुअख्खर कर दिया, उनकी खिलाफत को छीन लिया। ये सब बेसबूत की बातें हैं, इन बातों की कोई हकीकत नहीं है। और उन मजलिसों में जो लोग बैठते हैं, जो बातें पेश करते हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से वहां मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबे किराम के शान में गुस्ताखियां करते हैं, उनकी तौकीर, उनकी तौहीन करते हैं, उनकी तहकीर और तजलील करते हैं और ये बावर कराते हैं कि इस कायनात के अंदर हमसे अच्छा मुसलमान कोई नहीं, हमसे सच्चा मुसलमान कोई नहीं, हमसे बेहतर मुसलमान कोई नहीं, अहले बैत को हमसे ज्यादा मानने वाला कोई नहीं, अहले बैत से हमसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला कोई नहीं। और अली को मुश्किल कुशा भी मानते हैं बहुत सारे लोग, अली रज़ियल्लाहु अन्हु को हाकिम भी मानते हैं, मुश्किल कुशा भी मानते हैं, उनको उलूहियत के मकाम और मनसब पर फाइज करते हैं। और इसलिए हमें और आपको ऐसी मजलिसों से दूर रहना चाहिए, ऐसी वाहियात बातों को सुनने से अपने बच्चों को मना करना चाहिए, क्योंकि वो ऐसे अंदाज से जहर घोलते हैं, झूठ बोल बोल करके लोगों के अंदर सहाबे इकराम की शान में जो गुस्ताखियां बयान करते हैं, लोगों का जहन उससे खराब होता है, लोगों का जहन सहाबे इकराम के बारे में गदरा हो जाता है। इसलिए ऐसी मजलिसों से हमें दूर रहना चाहिए। बहुत सारे लोग दिलचस्पी के लिए और मजा लेने के लिए उन मजलिसों में जाके शरीक होते हैं, ऐसी मजलिसों में शरीक होने से हमें बचना चाहिए, क्योंकि जहां सहाबे इकराम की शान में गुस्ताखी की जा रही हो, जिन सहाबा के बारे
बारे में रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदु, अगर हमारे नबी के सहाबा जैसा ईमान लाओगे तो तुम्हारा ईमान कबूल किया जाएगा, वरना तुम्हारा ईमान कबूल नहीं किया जाएगा। जहां सहाबे इकराम की शान में गुस्ताखी हो, उनकी शान में तनकीस की जा रही हो, उन पर झूठे इल्जाम लगाए जा रहे हों, ऐसे प्रोग्रामों से हमें अपने आप को बचाना चाहिए और दूर रहना चाहिए। और इसी तरह से 10 मुहर्रमुल हराम को जो ताजिया वगैरह लोग निकालते हैं और उसकी तौकीर करते हैं, ताजीम करते हैं, या हुसैन के नारे लगाते हैं, इन सारी चीजों से भी हमें अपने आप को बचाना चाहिए, क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर तरह की बिदात से, खुराफात से और दीन में नई चीजों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। ये ताजिया वगैरह जो लोग निकालते हैं, इसकी कोई दलील किताब सुन्नत के अंदर मौजूद नहीं है। हमें इन चीजों से इसलिए भी बचना चाहिए कि ऐसे जगहों पर सहाबे इकराम की शान में गुस्ताखी होती है, और इसी तरह से ऐसे जगहों पर अगर हम बैठते हैं तो गोया दुश्मनाने सहाबा की तादाद में इजाफा करते हैं, उनकी मदरसों को बढ़ाते हैं, तो गैर मुस्लिम या दूसरे लोग क्या सोचते हैं, लग रहा है यही सही इस्लाम है। इतनी बड़ी तादाद में लोग रोडों पर, चौराहों पर, नक्कड़ों पर बैठ करके जो है तारीख बयान करते हैं और अपना वाकई करबला जो है तस्करा करते हैं। इसी तरह से ऐसी तमाम जगहों से हमें अपने आप को रोकना चाहिए, दूर रखना चाहिए, जहां पे अल्लाह की नाफरमानी होती हो, अल्लाह की नाफरमानी की मजलिसों में बैठने से हम भी उसमें शरीक हो जाते हैं। इसलिए हमें और आपको चाहिए अल्लाह से दुआ करें कि रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमानों को ये मुहर्रमुल हराम का जो महीना तूने अता किया है, अल्लाह हमें इसकी इज्जत और तकरीम की तौफीक अता फरमा, इसका एहतराम करने की तौफीक अता फरमा, सुन्नत रसूल के मुताबिक इसमें कसरत से रोजे रखने की तौफीक अता फरमा, हमारे नफली रोजों को कबूल फरमा। अल्लाह ये मुख्तसर सी जिंदगी जो दो चार साल, 10 साल 15 साल की बाकी रह गई है, अल्लाह हमें आखिरत की तैयारी में इसे गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह पूरी दुनिया में इस्लाम और मुसलमानों की हिफाजत फरमा। अल्लाह जहां भी मुसलमान मजलूम है, अल्लाह उनकी मदद फरमा, जालिमों के जुल्म को खत्म कर दे, अल्लाह जालिमों को उनके अंजाम तक पहुंचा दे। अल्लाह हमारे उन भाइयों की मदद फरमा जो गजा में है, फलस्तीन में है, ना उनको ईद की खुशियां मिल रही हैं, ना जुमा की खुशियां मिल रही हैं, और ना किसी त्यौहार की खुशियां मिल रही हैं। अल्लाह उनके खाने पीने का भी इंतजाम नहीं है, वो भूखे प्यासे तड़प रहे हैं। अल्लाह वो भी तेरा घर बैतुल मक़दिस हमारा क़िबले अव्वल था, पहले वो हमारा क़िबला था, अल्लाह उस घर की हिफाजत फरमा, अल्लाह दुश्मनों के शिकंजे से उसको आज़ादी नसीब फरमा, वहाँ के मुसलमानों की खुसूसी मदद फरमा, वहाँ के मुसलमानों को अमन चैन और इत्मीनान की ज़िंदगी नसीब फरमा। ए रब्बुल आलमीन हमने जो भी नेकियाँ की हैं, हमारी तमाम नेकियों को कबूल फरमा, हमारे तमाम गुनाहों को दरगुजर फरमा, और पूरी ज़िंदगी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक ज़िंदा रहने की तौफीक अता फरमा, और ईमान के साथ मौत नसीब फरमा। आमीन। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك الرؤوف الرحيم। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।